दोस्तों, मौसम में बदलाव भी खांसी का कारण हो सकता है। इसका इलाज हम खुद कैसे कर सकते हैं घर पर रह के, ऐसे 3 हेल्थ टिप्स के बारे में हम बताएंगे आज आप। दोस्तों, शहद भी एक अच्छा इलाज है खांसी का। 2 चम्मच शहद में 1 चम्मच नींबू या अदरक का रस मिलाकर दिन में 2 या 3 बार पिएं। इससे कुछ ही दिनों में आपकी खांसी छूमंतर हो जाएगी। काली मिर्च 1 कप गर्म पानी में 1 चम्मच काली मिर्च पाउडर और 2 चम्मच शहद मिलाएं। रोज 1 से 2 बार इस चाय को पिएं। आप इसका असर भी कुछ ही दिनों में देख सकते हैं। हल्दी भी एक अचूक उपाय है खांसी का। दूध में हल्दी पाउडर मिलाकर रोज दिन में या रात में इसका सेवन करने से भी आपकी खांसी गायब हो सकती है।